अगर आपका बच्चा खर्राटे लेता है, इसका मतलब उसके नाक के पीछे एडेनॉइड बढ़ा हुआ है, या उसके गले में टॉन्सिल्स बढ़ी हुई है, या उसको एलर्जी की वजह से उसका नाक बंद है, या आपके बच्चे का मोटापा बढ़ा हुआ है। ये सब रीजंस होते हैं बच्चों में खर्राटे लेने के। तो इसका उपाय करना बहुत ज़रूरी है। अगर इसके बारे में आप डिटेल जानना चाहते हैं तो मेरा त्रिमूर्ति होम्योपैथी यूट्यूब चैनल है, उसको सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे जाके एडेनॉइड, टॉन्सिल्स या एलर्जी की वीडियो देखिए। अगर आपको इसको ठीक करना है, आपके बच्चों को ठीक करना है, तो मेरे पास आप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरे से दवा ले सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।